वाह बच्चों, यहाँ देखो कितनी अच्छी गाड़ी। वाह कितनी अच्छी, वाह रेड कलर की। वाह इसके टायर देखो बच्चों, वाह कितने अच्छे हैं। वाह कितनी अच्छी गाड़ी है। यहाँ देखो कितने अच्छे है। वाह यहाँ इससे तो हम गोली मार सकते हैं। वाह कितने अच्छे। और ये ऊपर देखो, वाह कितना अच्छा है। वाह बच्चों कितनी अच्छी गाड़ी है। और इसके साथ देखो डंपर, वाह कितना अच्छा है। गैसोलाइन का, वाह कितना बड़ा। वाह तो कितने में कितना अच्छा है। वाह बच्चों कितना अच्छा है। इसमें तो हम पानी भी भर सकते हैं। यहाँ से देखो बच्चों, यहाँ से हम पानी भर सकते हैं इसके अंदर। 1 2 3 4 4। वाह कितना अच्छा है। इसको हम बंद कर लेते हैं जल्दी से। चलो वाह यहाँ देखो डंपर, वाह कितना अच्छा है। वाह इसके टायर कितने बड़े बड़े हैं। वाह यहाँ देखो जेसीबी, वाह कितनी अच्छी है, कितनी बड़ी है। वाह और यहाँ देखो, वाह कितनी अच्छी गाड़ी है। वाह तो इसको चला के देखते हैं कैसे चलती है। वाह इसको तो रोबोट बनेगी। वाह तो कितनी अच्छी है। चलो इसको हम बंद करते हैं। वाह ये तो बंद भी हो गई है। तो हम इसको चला कर देखते हैं कैसे चलती है। चलो बच्चों इसको चलाते हैं। चलो चलो बच्चों, वाह चलो चलो चलो। वाह चलो जेसीबी की बारी है। चलो जेसीबी को चलाते हैं। चलो बकेट चलो। वाह चलो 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 चलो। वाह अब इस बार डंपर की बारी है। डंपर डंपर को चलाते हैं। चलो बच्चों, वाह तो कितना चल रहा है। वाह चलो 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 चलो। वाह और अब इस बार डंपर की बारी है। चलो डंपर, इसको चलाते हैं बच्चों। चलो चलो चलो। चलो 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 चलो। अब इस वाली गाड़ी की बारी है। चलो बच्चों इस वाली गाड़ी को चलाते हैं, देखते हैं कैसे चलती है। चलो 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 चलो। वाह तो बहुत चलती है। चलो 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 बच्चों, वाह चलो।